तो आज हम लाल सेवियाँ बनाएंगे। सेवियों को लेकर बॉईल कर लीजिए और टमाटर, प्याज और लहसुन का पेस्ट बना लिया और पैन में थोड़ा सा बटर डाल के थोड़ा सा जीरा डाल दिया और वही पेस्ट डाल दिया, उसको थोड़ा सा भून लिया। फिर उसी पेस्ट में थोड़ा सा भून के नमक और मिर्ची डाल दी और मेरे पास यही था तो मैंने यही डालना था। फिर उसको मिक्स कर लिया, थोड़ा सा उसमें पास्ता वाटर डाल दिया ताकि वो मिक्स हो जाए। और फिर मैंने वो सेविया वाला बाल्टा उसमें डाल दिया और ये बन गई। वैसे मत बनाना गाइस, अच्छे नहीं बने थे।